क्या तकलीफ है आपको? हमें खांसी बहुत आती है, गले में खराश भी होगी? गले में खराश रहती है और दिक्कत बहुत होती है इससे। कब से आती है? पिछले 1 महीने से। 1 महीने से? अच्छा, थेरेपी के बारे में आपको कोई आइडिया है? हमें इसके बारे में कोई आइडिया नहीं है। ठीक है, चलो देखते हैं। एक्चुअली इसको हम लोगों क्या बोलते हैं, सुजोग थेरेपी। इसके थ्रू हम क्या करते हैं, सबसे पहले लहसुन होता है ना, लहसुन को 2 भागों में विभक्त किए हैं, मतलब फाड़ दिए बीच से। अब देखिए एक्चुअली क्या होता है, ये लंग्स के, लहसुन जो है एक प्रकार का लंग्स के आकार का होता है। अब देखिए आपका ये जो फिंगर है ना, ये फिंगर का जो सेकंड पार्ट है, इस पार्ट पे देखिए मैं लहसुन को लगा रहा हूँ, लहसुन को यहाँ पे एक चिपका रहा हूँ। और इसमें लहसुन के अलावा हम और दूसरी लहसुन को लगा दिए। और लहसुन को लगाने के बाद इससे आपको वहाँ पे कुछ हीट मिलेगा, मतलब लंग्स में, फेफड़े पे, जिसमें आपकी गर्मी, मतलब फेफड़े पे काफ़ी आपको आराम मिलेगा। उसके बाद अपना आप लेफ्ट हैंड निकालिए, लेफ्ट हैंड निकालिए। अब लेफ्ट हैंड के जो मिडिल फिंगर है ना, मिडिल फिंगर पे चक्रा, इसको बोलते हैं चक्रा मैग्नेट। चक्रा मैग्नेट, चक्रा मैग्नेट को ऐसा हम 20, आपका मिडिल फिंगर को, नेल को 25, मतलब नेल को 25 कर रहे हैं। ये क्या होता है, आपके गले के खराश के लिए काफ़ी फायदेमंद होगा, और सुबह तक आपके गले की खराश ऑटोमेटिक गायब हो जाएगी। इसके बाद आप कल सुबह आकर के आप फिर मिल सकते हैं, ठीक है? और जैसा होगा कल आप मुझे बता दीजिएगा। ओके, थैंक यू।